आज सोलर इन्वर्टर की अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। इसके बाद आपको इसकी सेटिंग भी दिखाई जाएगी। अब मैं सोलर इन्वर्टर को बिजली का कनेक्शन देने लगा हूँ। प्रोग्राम स्केप का बटन दबाओ। प्रोग्राम स्केप का बटन प्रेस किया। आगे क्या लिखा आ रहा है? P0 P0। जी जी। अब नीचे वाला एरो दबाओ। अच्छा P3 हो गया। नीचे वाला एरो दबाओ फिर। P6 हो गया। फिर नीचे वाला एरो दबाओ। PC हो गया। फिर नीचे दबाओ। PB हो गया। डाटा एंटर करो। डाटा एंटर होगा PB 0.0 PB00। डाटा एंटर करो। डाटा एंटर हो गया 1 आ गया। इसे 0 करूँ। इसको 0 कर दो। 0 कर दिया। डाटा एंटर करूँ। डाटा एंटर करो। हो गया PB01 आ गया। PB04 पे लेकर जाओ। 04 पे चला गया। PB04 पे डाटा एंटर करूँ। डाटा एंटर करो। डाटा एंटर कर दिया। 80 लिखा है, इसको जी 95 जी। करो। 80 को 95 करूँ। ठीक है। शिफ्ट के बटन से ना। हाँ ये 9 हो गया और ये 5 एंटर कर दूँ। 95 हो गया। एंटर कर दूँ। हाँ 95 डाटा एंटर करो। डाटा एंटर होगा PB05 आ गया। फिर डाटा एंटर करो। डाटा एंटर कर दिया 000 आ गया। अब शिफ्ट का बटन दबा के 30.00 करो। शिफ्ट का बटन दबा के 30.00 ठीक हो गया। डाटा एंटर कर दूँ। डाटा 30.0 एंटर करो। PB06 हो गया। PB06 हो गया। अब डाटा एंटर करो। डाटा एंटर दोबारा कर दिया 1 आ गया। 0 कर दो। 0 इसे कर दूँ। 0 कर दिया। डाटा एंटर। एंटर करो। डाटा एंटर कर दिया PB07 हो गया। प्रोग्राम स्केप का बटन दबाओ। प्रोग्राम स्केप का बटन दबाया P6 हो गया। P6 नहीं आंदा, PB PB है क्या? हाँ हाँ PB। अब P2.03 पे जाओ। P2.03 वो 03 नहीं वो नीचे वाला बटन, एरो PB वाला बटन दबाई जाओ। अच्छा
ये P2 आ गया, एंटर करो डाटा एंटर हो गया 03 पे। 03 पे। चलो जी 03 हो गया, इसे एंटर कर दो। सबमर्सिबल पंप है कि मोटर है? सबमर्सिबल पंप है ये मोटर? नहीं मोटर है बंटी। मोटर है मोटर है। अब इसको कर दो, जी। 1500 कर दो, इसे 1440 P2.03 को 1440 को 1500 कर देना। 1500 कर दो। अच्छा 1500 ठीक है, 1 मिनट जी, 1500 कर दिया। डाटा एंटर कर दूं? डेट एंटर करो, P2.04 आ गया। डेट एंटर करो। दोबारा डाटा एंटर कर दूं? 380 आ गया। ठीक हो, 300 प्रोग्राम एस्केप का बटन दबाओ। प्रोग्राम स्केप का P2.04, फिर प्रोग्राम एस्केप का बटन दबाओ। फिर SP आ गया। SP1 स्टॉप का बटन दबाओ। स्टॉप का हाँ, 50 हो गया, रन करो जरा। रन हो गया। चलो अब इसको बंद कर दो और सो जाओ। ओके थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।